فأول ما ألقاه المالك على العبد من ذلك فص حكمة إلهية لكلمة آدمية لما أشاء الحق صورته من حيث أسماء الحسنى التي لا يبلغها فرماتے ہیں کہ مقدمہ ذکر کرنے کے بعد ابن عربی فرماتے ہیں سب سے پہلی چیز جو مالک نے عبد پر القا کیا ہے. القا کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو ڈھالنا کسی دوسری شے کے اندر, اس کو کہا جاتا ہے القا. القا عربی لفظ ہے, یہ القا یلقی القا, کہ اوپر سے یہ بات میرے دل میں ڈھالی گئی ہے. سب سے پہلی چیز جو مالک نے ڈھالی ہے عبد کے قلب پر, من ذالکا, ان حکمتوں میں سے, فص و حکمت الہیہ فی کلمت آدمیہ, سب سے پہلی حکمت الہیہ کی فص ہے آدمی میں. سب سے پہلی چیز یہ اللہ نے میرے قلب پر القا کیا ہے, یہ حکمت الہی ہے کلمہ آدمیہ کے بارے میں. کلمہ آدمیہ کی ہم نے وضاحت پچھلی اس میں کر دی تھی کہ مراد کلمہ آدمیہ سے وہ روح کلی ہے جو نوع انسانی کا سر چشمہ ہے. نوع انسان کا سر چشمہ جو روح کلی ہے اس کو کلمہ آدمیہ کہا جاتا ہے. یہ فرمان بھی نقل کر رہے ہیں کہ فآدم هو النفس الواحدۃ التی خلق منها هذا النوع انسانی, آدم وہ نفس واحدہ ہے کہ جس سے اس نوع کو خلق کیا گیا ہے. تو فرماتے ہیں کہ آدم وہ نفس واحدہ ہے, یعنی وہی روح کلی کہ جس سے نوع انسانی کی تخلیق ہوئی ہے. یہ آدم وہ روح کلی ہے, اس روح کلی سے نوع انسانی کی تخلیق ہوئی ہے. اور آدم ابو البشر, جنہیں ہم ابو البشر کہتے ہیں, وہ اس عالم شہادت میں اس روح کلی کے افراد میں سے پہلا فرد حضرت آدم علیہ السلام ہے. عالم شہادت, عالم غیب, وہ اللہ کا عالم جو ہے نا, اس کو عالم غیب کہا جاتا ہے. یہ عالم طبیعت, یہ عالم مادہ جس میں ہم رہ رہے ہیں, اس کو کہا جاتا ہے عالم شہادت. اس عالم شہادت کا آغاز آدم ابو البشر سے ہوا ہے. تو وہ آدم ابو البشر جنہیں اللہ نے خلق کیا تھا, وہ سب سے پہلا فرد تھا اس روح کلی کا اس عالم شہادت میں. یعنی آپ اس طرح, یعنی بات شاید زیادہ واضح ہو کہ البتہ عرفاء فلاسفہ متکلمین کا اختلاف ہے کہ عالم کی تخلیق کیسے ہوئی, تخلیق عالم. تو اس کے متعلق فرماتے ہیں کہ جو فلاسفہ ہیں وہ عوالم کلیہ کی بات کرتے ہیں. تو یہ جو عوالم ہیں ان میں ایک عالم, عالم مادہ جسے عرفاء عالم شہادت کہتے ہیں. تو یہ عالم شہادت کو جب, یہ آخری عالم ہے, اس عالم کو کہ جب تخلیق کی ہوئی ہے, تو اس عالم شہادت کا آغاز آدم ابو البشر سے ہوا ہے. تو آدم ابو البشر پہلا فرد تھا اس عالم شہادت میں اس روح کلی کا. اب وہ روح کلی کہاں پہ ہے؟
अब इसकी हम वजाहत करेंगे कि किस तरीके से इस आलम आदम की तखलीक किस तरीके से हुई है। इसको इब्ने अरबी बड़े अच्छे ही अल्फाज में खुद बयान करते हैं अरबी इबारत में, और फिर बड़ी अच्छी तशरीह कैसरी देते हैं इस इबारत की। तो फरमाते हैं कि लम्मा शाल हक सुबहानहू तो अस्माएल हुस्ना अल्लती ला यबलोहा अल एहसा। शाह का मतलब होता है चाहना, मशीयत खुदा, शाल हक हक ताला की मशीयत, चाहना, मशीयत और इरादा। कभी कभार यानी इनका आपस में वजूदन ये इत्तेहाद है मशीयत तो इरादे का, लेकिन थोड़ा सा इसमें इख्तलाफ भी है कि इंशाल्लाह इसको आगे खुद ये बयान करेंगे कि क्या है वो। तो चाहत होती है फिर इरादा होता है। फरमाते हैं कि अल्लाह ने चाहा, मशीयत खुदा इस बात पे कायम हो गई कि अल्लाह के अस्माए हुस्ना है, अस्मा इसम की जमा। कुरान में भी है कि वलिल्लाहे अल अस्माउल हुस्ना, अल्लाह के अस्माए हुस्ना है, हमें चाहिए कि हम उसको पुकारें अस्माए हुस्ना के जरिए से। तो फरमाते हैं कि लम्मा शाल हक सुबहानहू, जब चाहा अल्लाह ने मिन हैसो अस्माए हुस्ना, अपने अस्माए हुस्ना के एतबार से, हुस्ना यानी खूबसूरत अस्मा, हसीनो जमील अस्मा के एतबार से, जब अल्लाह ने चाहा वो अस्माए हुस्ना कि अल्लती ला यबलुगुहा अल एहसा, जो काबिले शुमारिश नहीं है, जिनको आप गिन नहीं सकते, जो नामादूद हैं, जिनकी तादाद बहुत ज्यादा है। वैसे तो हमारे यहाँ मारूफ है कि वो 99 नाम अल्लाह के, 99 नाम नहीं है बल्कि अल्लाह ताला के जो कुल्ली अस्मा हैं वो महदूद हैं, लेकिन जो जुजी अस्मा है वो बहुत ज्यादा है, ना महदूद है। अच्छा, कैसरी मुकदमे में लिखते हैं कि अल्लाह ताला के चार उम्महातुल अस्मा है, बाकी आयमे सबा है। चार उम्महातुल अस्मा, उनमें से पहला वो कुरान की आयत लेके आते हैं, हुवल अव्वलो वल आखिरो वल ज़ाहिरो वल बातिन, अव्वल आखिर ज़ाहिर व बातिन। चूंकि ये उम्महातुल अस्मा, इस वजह से इनको कहा जाता है क्योंकि तमाम के तमाम जितने भी अस्मा हैं वो सारे के सारे इनमें आ जाते हैं, इन चार अस्मा के नीचे वो आ जाते हैं। अव्वल आखिर भी हुई है, जाहिर बातिन भी हुई। तो अब ये उम्महातुल अस्मा का है, नीचे अस्माए आयमे सबा का नाम दिया है उन्होंने। आयमे सबा यानी वो सात अस्मा की उन्होंने बात की है। अब वो सात अस्मा कौन से हैं, उन सात अस्मा के बारे में इन्होंने फरमाया कि कैसरी ने कि ये सात अस्मा अस्माए को आयमे सबा कहा जाता है। अच्छा, वो सात अस्मा जिनमें इल्म, इरादा, कुदरत, सम और बासर, या इनको इस तरीके से कहें, हुवल हय्यो अल अलीमो अल मुरीदो अल कादिरो अल समीयो अल बसीर, ये जो है ना वो अस्मा है कि जिनको आयमाए सबा कहा जाता है, इमाम है चार, ये इन इमाम के ऊपर उम्महातुल अस्मा है, वो चार है। अच्छा, ये क्यों बात किया है? फरमाते हैं इस वजह से कि अब यहां से इब्ने अरबी शुरू हो गए हैं इस बात की वजाहत में कि वो आपको
आपके लिए बयान करें कि किस तरीके से आलम आदम की तखलीक हुई है, किस तरीके से इंसान कामिल और आलम को खल किया गया है। फरमाते हैं अस्माए हुस्ना के ला यबलोहा अलैसा, जो काबिले शुमारिश नहीं है, जिनको आप गिन नहीं सकते। एहसा का मतलब होता है गिनना। कुरान में है ना, इन तउद्दू नेमत अल्लाह ला तुहसुहा, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो तुम शुमार नहीं कर सकते। तो एहसा का मतलब होता है शुमार करना। अब फरमाते हैं कि ये अस्माए हुस्ना का मकाम कहाँ पे है, अल्लाह ताला के अस्मा। अगरचे मैंने ये बात चूंकि मुकदमे में कुछ वजाहत की थी, लेकिन चूंकि यही कहा था कि ये बहस आगे आएगी तो वहां पे ज्यादा हम वजाहत से पढ़ेंगे। अब ऊपर जिस तरीके से सिलसिला कैसे शुरू हुआ, ऊपर से नीचे तक का, इस सिलसिले को समझने के लिए आपको इस तरीके से चीजों को तसव्वुर करना पड़ेगा। खुद भी इब्न अरबी ने भी इसी तरीके से समझाया है, कैसरी ने भी और दूसरे भी जो लोग हैं उन्होंने भी इसी तरीके से समझाया है इस चीज को। वो फरमाते हैं कि अलबत्ता उरफा और फलासफा और मुतकल्लिमीन का जो एक इख्तलाफ भी रहा है वो ये है कि मुतकल्लिम फलासफा कहते हैं कि जी ये वाहदतुल वजूद के कायल हैं, तो लिहाजा जो है ना वो ये खुदा की कोई तशख्खुस और इन चीज़ों के कायल नहीं है, तो जिससे अल्लाह की वहदानियत खतरे में पड़ जाती है, या अल्लाह ताला की जो मुजर्रत ज़ात है वो यहाँ से साबित नहीं होती। क्यों? क्योंकि जी ये वाहदतुल वजूद के कायल है, तो जब वजूद वाहिद है सारी, तो फिर क्या फर्क रह गया जो है ना इंसान और दूसरी मखलूकात मा सिवल्ला और अल्लाह में। लेकिन एक बात वाले है कि जिस तरीके से इब्ने अरबी बयान करते हैं वैसे मुतकल्लिमीन और फलासफा भी बयान नहीं कर मुतकल्लिमीन और फलासफा ने भी इस तरीके से बयान नहीं किया जिस तरीके से उरफा की तौहीद खालिस तौहीद है। किस तरीके से खालिस है? क्योंकि सबसे पहली चीज जो खुद मुतकल्लिमीन भी कहते हैं कि जी कुरान में अल्लाह फरमाता है कि वो जात आहद है। अब आहद है तो वो हमारी दस्तरसी में नहीं है, काबिल शनाख्त नहीं है। अच्छा, फलासफा मुतकल्लिमीन कहेंगे कि नहीं, काबिल शनाख्त है, हम उसके अस्मा और सिफात के जरिए से उसको जान सकते हैं। लेकिन इस चीज को उरफा पहले क्लियर कर देते हैं कि अल्लाह ताला की, हक ताला की एक जात है, वो गैब मुतलक है, वो किसी दस्तरसी में आने वाली नहीं है, वो पर्दे में है, उस तक किसी किस्म की रसाई नहीं है, ना उस तक इशारा किया जा सकता है, ना उसको कोई नाम दे सकते हैं, ना वहां पे कह सकते हैं ये चीज है, ना ये कह सकते हैं नहीं है। यानी वो असलन पर्दे में है, उसकी जात असलन वो मजहूल कौन, यानी उसकी हकीकत जो है वो हमारे लिए मजहूल है, तो वो इस वजह से उसको कहते हैं गैब मुतलक, वो पर्दे में है। अब जब पर्दे में है तो उसने वो तायुन, उस पर्दे से वो तायुनात में आई है। तायुनात में जब आई तो तायुनात का मतलब होता है कि खास होना, किसी शय से खास होना। एक मर्तबा पहली जो मर्तबा जिससे वो खास हुई उसको मर्तबा अहदियत कहा जाता है, और अफा नाम देते हैं इब्ने अरबी अहदियत। अहदियत यानी वो मर्तबा कि जिसमें हक ताला मा सिवल्ला मौजूद है, सब कुछ, सबका इल्म है, सब कुछ है वहां पे, अस्मा सिफात, लेकिन वहां पे इजमाल ही इजमाल है, नहीं कह सकते कोई चीज किसी से मुशख्खस नहीं है, तशखीस नहीं दे सकते
ये इसम है, ये सिफत है, ये मफहूम है, ये मस्ताक है, ये फलां है, ये फलां, नहीं, वो वहां पे यही कह सकते हैं कि वो जात अहद है, सब कुछ है, क्या है नहीं मालूम। अच्छा, ये इसको कहते हैं मर्तबा अहदियत, इस वजह से औरफा कहते हैं अहद का कोई सानी नहीं है, वाहिद का सानी होता है। तो इस वजह से अल्लाह ने कुरान में फरमाया हुवल कुल हुवल्लाहु अहद, जहां पे उस मर्तबा की बात करना चाहिए तो कहा वो अल्लाह अहद है, वो यानी जो पर्दे में है वो अल्लाह अहद है, कि वो अल्लाह जो वाहिदियत में सारे अस्मा का हेड है वो अहद है, वो उससे पहले मर्तबे में मौजूद है। क्या मर्तबा? वो अहदियत है। अच्छा, कुरान में बार जगह पे है लिल्लाहिल वाहिद अल कहार, वाहिद भी आया है, अल्लाह को वाहिद भी कहा गया है, लेकिन वाहिद जब मर्तबा वाहिदियत को मद्देनजर रखा है, मर्तबा वाहिदियत को मलहूज़ खातिर रखा है, तो फिर अल्लाह के साथ वाहिद का लफ्ज इस्तेमाल किया है। तो आप फरमाते हैं कि इब्ने अरबी के वो जात अहद, उसका एक मर्तबा अहदिया कि जिसमें सब कुछ है लेकिन ये मालूम नहीं है कि क्या है, सब कुछ अस्मा सिफात मासिव अल्लाह, उस मर्तबे में मुतअय्यन, मर्तबे में है लेकिन मुतअय्यन नहीं है कि क्या ये इस्म क्या है, सिफत क्या है, मफहूम क्या है, मिसदाक क्या है, ये अलीम है, ये कदीर है, ये हई है, ये समी है, ये बसीर है, कुछ भी वहां पे मालूम। अब ये पहला मर्तबा उस गैब मुतलक का मर्तबा अहदियत। इस मर्तबा अहदियत से एक नीचे एक मर्तबा है वाहदियत, कि जब वो जात अहदियत में मा सिवल्ला सब कुछ था लेकिन ये मालूम नहीं था कि ये क्या है, अब उसको वाहिदियत में जब वो उसका तायुन हुआ वाहिदियत में, वाहिदियत में खास हुई, तो यहाँ पे आके पता चला कि यह इस ये इस्म है, ये सिफत है, ये मफहूम है, ये मिसदाक है, वाहिदियत में आके तफसील आ जाती है कि जो कुछ भी अल्लाह के पास, अल्लाह के इल्म, अल्लाह की जात के अंदर है वो मुतअय्यन मुशख्खस है कि ये इस्म है, ये सिफात है, ये अस्मा में से ये उम्मा हातुल इस्म है, ये आयमे सब है, ये इल्म है, ये कुदरत है, ये सम है, ये बसीर है, जो भी है सारी की सारी चीजें वहां पे मुशख्खस हो जाती हैं। तो फरमाते हैं कि जब उस जात का तायुन होता है मर्तबाए वाहिदियत में, तो मर्तबाए वाहिदियत में जब तायुन होता है तो वाहिदियत में चीजें मुशख्खस होना शुरू होती है, एक दूसरे से मुमताज होना शुरू होती है। तो सबसे पहली चीज जो है वो अस्मा है अल्लाह के, अल्लाह के फरमाया के वलिल्लाहि अल अस्माउल हुस्ना, वो इस्म है लेकिन उन अस्मा में से जो सबसे बड़ा इस्म है वो इसमें अल्लाह है, इसमें अल्लाह। कहते हैं कि बहुत सारे अस्मा हैं, क्यों अस्मा है वहां पे? इस वजह से मर्तबा वाहिदियत में कि पूरी की पूरी कायनात मा से वल्ला सब कुछ जेरे असर है अस्मा के, तो इस वजह से जो मर्तबा वाहिदियत में सबसे पहली बहस होती है या सबसे पहली चीज वो अस्मा आते हैं। क्यों अस्मा आते हैं? क्योंकि जितनी भी कायनात मा सिवल्ला है सब अस्मा के नीचे आते हैं, अस्मा के देरे असर है। हर चीज का एक रब एक अल्लाह के अस्मा में से एक इस्म है। अच्छा, ये अस्मा कुल्ली भी हैं, जुजी भी हैं और बहुत सारे अस्मा है। तो कायनात में जो कुछ भी हो रहा है, चाहे आयान खारजिया में, चाहे
उस वजूद इल्मी में हक ताला मर्तबा वाहिदियत में सब सब कुछ अस्मा के जेरे असर है, सबको अस्मा चला रहे हैं, अस्मा इलाहिया चला रहे हैं। किस तरीके से चला रहे हैं? अब ये है कि ये अस्मा जब मौजूद थे वहां पे तो इन अस्मा की जो तरतीब इब्ने अरबी और कैसरी ने बयान किया है वो ये है कि सबसे पहले अल्लाह ने खुद फरमाया कि जगह जगह पे कि वो जात अल्लाह है, कुल हो वल्लाह हो। तो सबसे पहला इस और जामे जमी अस्मा और सिफात है वो इसमें अल्लाह है। अच्छा, इसमें अल्लाह के नीचे वो अस्माए कुलिया जुजिया उम्महातुल अस्मा अहमाए सबा और फिर अस्माए कुलिया की किस्में जुजिया की किस्में पूरे नीचे तक जितना सिस्टम आप ले आए सब सारे का सारा सिस्टम और निजाम अस्माए इलाहिया के नीचे है। तो अब इन अस्मा को जो एक मफहूम थे इन अस्मा में से सबसे बड़ा इसमें अल्लाह है कि जो जामे जमी अस्मा है। अब इन अस्मा जो मफहूम थे तो अल्लाह ताला जो कि जवाद और फयाज अल इतलाक है कि उसका फैज गैब मुतलक से अहदियत अहदियत से वाहिदियत वाहिदियत में सारे का सारा जो आगे सिस्टम चलता है वो फयाज है फैज उसका, तो उसका फैज जो है वो जारी और सारी है। जब वो जवाद अल इतलाक है फयाज अल इतलाक है तो उसकी फयाजियत और जवाद होने का तकाला ये है कि ये अस्मा जो मफहूम की सूरत में थे मर्तबा वाहदियत में इन्होंने तकाला किया उस जात से कि आप हमें अस्मा से आयान में तब्दील कर दें, हमें मफाहिम से मिस्ताक में ले आए, हमें इन इस्म और नामों को एक शक्ल दी जाए। इस्मों नामों को जो है ना वो एक शक्ल दी जाए, ये इन्होंने तकाला किया। तो अब इब्ने अरबी फरमाते हैं कि तकाला का जवाब चूंकि अल्लाह फयाल अल इतलाक है वो जवाद अल इतलाक है तो उसने मुस्बत दिया जवाब, मुस्बत जवाब ये दिया कि उन्होंने अस्मा हर इस जो है उस के लिए आयान पैदा की। तो ये जो आयान है अस्मा की जो उस मर्तबा वाहदियत के अंदर हैं इन आयान को आयान साबिता कहा जाता है। ये आयान अस्मा को एक की जो हकीकत है उसको शक्ल में आना था, अस्मा ने नामों ने शक्ल का तकाला किया तो शक्ल उनको मिली क्या कहते हैं शक्ल उनको मिली आयान की सूरत में। तो इस वजह से आयान साबिता को कहा जाता है सुवरुल अस्मा या सुवरु हकायकिल अस्मा, अस्मा की हकीकतों की सूरत और शक्ल ये अस्मा है। तो सबसे पहला इस्म चूंकि अल्लाह था जामे जमी इस्म था तो उसको भी जामे जमी इस्म का जामे जमी इस्म को जरूरत थी जामे जमी ऐन साबित की कि जो तमाम आयान साबिता की जामे जमी हो। तो वो आयान जो सबसे पहली ऐन साबित जो इसमें अल्लाह की ऐन साबित है वो हकीकत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो उस मर्तबा वाहदियत में इसमें अल्लाह की हकीकत इसमें अल्लाह की हकीकत को सूरत की जरूरत थी तो सूरत वो हकीकत मुहम्मदिया बनी। सूरत जो है वो क्या है वो हकीकत मुहम्मदिया बनी। अब फिर ऊपर अल्लाह की आयन साबित वो हकीकत मुहम्मदिया। अब उसके बाद जितने भी आया आसमा इलाहिया हैं वो सारे के सारे आसमा आयान साबिता आसमा इसमें अल्लाह के नीचे आते हैं आयान साबिता सारी की सारी हकीकत मुहम्मदिया के
बात आती है। तो इस वजह से फरमाया कि अव्वलो मा खलकल्ला नूरी, सबसे पहले मेरी हकीकत को हल किया गया। अच्छा, ये तो मकाम मर्तबा वाहदियत में था, मर्तबा आयान में जब वजूद इल्मी को आईनी अता करना चाहा तो भी अल्लाह ने हल किया। इस हकीकत मोहम्मदिया जो थी, इसका बातिन क्या था, वो अक्ल अव्वल। तो फरमाया अव्वल मा खलक अल्लाह अल अक्ल, और वो मैं अक्ल, मैं मोहम्मद हूं। तो अब हुआ ये कि इस इसमें अल्लाह की हकीकत की जो शक्ल सूरत जो जरूरत थी वो हकीकत मोहम्मदिया बनी। अब पूरी के पूरी मासे वल्ला कायनात जो है, आयान साबिता चाहे अस्मा इलाहिया, वो सारी की सारी इनके नीचे आती है। तो इसी वजह से फरमाया कि हमें अल्लाह ने खल किया है और बाद वाली जितनी भी मखलूकात हैं वो सारी की सारी अल्लाह का फैल हमसे ही होकर आगे कायनात तक पहुंचा है। इस तरीके से कायनात की तरतीब, वजूद जो इल्मी वजूद था वो इस तरीके से कायनात का उस मर्तबा अहदियत में उसकी तरतीब इस तरीके से है कि मर्तबा वाहदियत में इसमें अल्लाह की ऐन साबित, फिर दूसरे अस्मा की आयान साबता, सारी की सारी वहां पे खल्क हो गई। अच्छा, आयान साबता यानी वो इस्म की जो हकीकत है उसकी जो शक्ल और फॉर्म है वो उसको आयने साबित कहा जाता है। तो उस यानी शक्ल में वो जो उसकी शक्ल बनती है पूरी की पूरी फॉर्म वो ही होती है कि जो उस पूरे इस्म की उसकी जो है ना क्या कहते हैं उसकी पूरे के पूरे उसकी वो सलाहियत इस्तेदाद यानी जो कुछ उसके अंदर मौजूद होना चाहिए वो वहां पे ऐन साबित में मुशख्खस हो जाता है। तो आप इस तरीके से आगे ये कायनात को वहां पे मर्तबा वाहदियत में वजूद इल्मी अता हुआ है। अब वजूद इल्मी के बाद आगे बहस होती है कि अल्लाह ने आलम को कैसे हल किया। अच्छा, वजूद इल्मी में जब होता है तो पहले का पहला वजूद जो होता है वो इंसान कामिल का है। अब वही हकीकत मोहम्मदिया, अब चूंकि अल्लाह ने कायनात को खल किया मासिवल्ला को, मासिवल्ला जो है ना वो सारी की सारी एक जसद बिला रूह के थी, उसमें रूह इंसान कामिल को के वजूद के जरिए से इंसान कामिल के वजूद को ही उसके लिए उसकी रूह करार दिया। तो पूरे का पूरा आलम जो है मा सिवल्लाह, अल्लाह ने उसको वजूद अता किया। अब जब वजूद अता हुआ तो उस वो जसद बिला रूह के था वो आलम, तो उसके लिए रूह जो खल की गई वो इंसान कामिल है। तो अब अगर इंसान कामिल एक जसद में रूह ना हो तो रूह के बगैर जसद जो है ना वो मुर्दा होता है। तो कायनात के अंदर इंसान कामिल जो है चूंकि एक रूह है, तो लिहाजा अगर इंसान कामिल नहीं है तो कायनात का वजूद ही नहीं है। इसी वजह से फरमाया कि कोई चाहे आलम शहादत जिस आलम में हम रह रहे हैं, पूरे के पूरे आलम में इंसान कामिल का वजूद है। अगर वजूद ना हो, इंसान कामिल मौजूद ना हो, तो इंसान कामिल के वजूद के बगैर आलम ही खत्म हो जाए, आलम जसद बिला रूह के हो जाएगा। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने इब्ने अरबी इसी चीज को मद्देनजर रख के ये इस तरतीब को आप मद्देनजर रखे, आगे अभी एक एक करके हम बहस करेंगे। फरमाते हैं कि अस्माए हुस्ना के एतबार से अल्लाह ने चाहा वो अस्माए हुस्ना के जिनको शुमार नहीं कर सकते, क्या चाहा, आई यारा आयान हो, कि वो अपनी आयान को देखे। अच्छा, हक ताला कि अस्माए हुस्ना तो थे, अब अस्मा के जरिए से चाहा कि अपनी आयान को देखे।
तो कहते हैं कि क्या जरूरत थी अल्लाह को आयान में देखने की। कहते हैं ये जरूरत ये थी कि अल्लाह ताला रोयत जात की बेजात ही हो रही थी, लेकिन अल्लाह ने चाहा कि अपनी जात की मैं रोयत करूं यानी देखूं गैर में। तो जब गैर में अपने आप को देखना चाहा तो अल्लाह ताला ने चाहा कि वो देखे अपने आप को आयान में। या कहते हैं इन शेतुलता है कि वो अपनी ऐन को कौन जामे में देखना चाह रहा था। ठीक है, अच्छा ये वो बात है कि यानी अल्लाह मर्तबा वाहदिया अहदियत में अपनी जात की जात से रोयत हो रही थी, देख रहा था। अब मर्तबा वाहदियत में अल्लाह ने चाहा कि अपने आप को रोयत करूं गैर में देखूं। अच्छा, चूंकि पहले मर्तबा वाहदियत में जात बिजात ही रोयत हो रही थी, तो अब वहां पे वो दस्तरसी नहीं थी उस जगह, वो एक छुपा हुआ खजाना था जिसके बारे में खुद हदीस कुर्सी में फरमाया कुंतो कंजन मख्फियन अहबबतु अनुरा, मैं छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा कि पहचाना जाऊं, फखलकतुल खलका, मैंने आलम खल किया। अच्छा फरमाते हैं कि वाहदियत में छुपा हुआ खजाना था, चाहा कि आयान में अपने आप को देखूं। तो मर्तबा वाहदियत में असमा के जरिए से असमा की आयान को देखना चाहा अपने आप को, यानी मर्तबा वाहदियत में उसका जामे अल्लाह है, उस इस्म के से जो उसकी सूरत बनती है वो शक्ल, उसमें अपने आप को देखना चाहा। दूसरे लफ्जों में कि उसने चाहा कि मैं एक आईना में देखूं। तो आलम को खल किया, और आलम को जब खल किया तो आलम एक ऐसा आईना था कि जिसमें जला नहीं थी, एक उस साफी यानी वो आईना नहीं था, बल्कि वो उसके ऊपर दूसरे लफ्जों में एक मैल थी, साफ नहीं था, शक्ल नहीं दिखाई दे रही थी। तो अब उसमें शक्ल को देखने के लिए, वो शक्ल को देखने के लिए इंसान कामिल को पैदा किया कि उस कायनात का हदफ असली भी कायनात को खल करने का वो उस इंसान कामिल को खल करना था। तो इस वजह से कहते हैं कि इंसान कामिल की तखलीक वो इल्लत गाई है। इंसान कामिल की तखलीक इल्लत गाई कहते हैं कि जिस सबब और इल्लत की वजह से आपने कायनात को खल किया। अल्लाह ने फरमाया कि मैं छुपा हुआ खलाना था, मैंने चाहा पहचाना जाऊं, मैंने आलम को खल किया। अब आलम को खल किया तो आलम तो बगैर रूह के था, बगैर जसद बिला रूह था, वो एक आईना था, लेकिन आईना जिसमें शक्ल नहीं दिखाई दे रही। अल्लाह ने इंसान कामिल को खल करके उसमें अपनी शक्ल को देख अपने आप को देखना चाहा। जब अपने आप को देखना चाहा तो इंसान कामिल की तखलीक हुई। तो इस वजह से फरमाते हैं कि कोई सवाल उठा सकता है कि जब अल्लाह ताला अपने आप को देख रहा था तो क्या जरूरत थी इस आलम को खल करने की। तो कहते हैं कैसरी साहब भी दूसरे भी जवाब देते हैं कि नहीं, अपनी जात को जात के अंदर देखना और बात है, जात को गैर में देखना और बात है। यानी इंसान अपनी मिसाल ही ले लें कि जब इंसान अपने आप में सोचता है, अपने अंदर निगाह करता है, सोचता है, वो एक अलग है, लेकिन अपने आप अपने वजू अपनी सारी चीजों को दूसरे में अगर वो करे कि दूसरा देख के कहे, वो एक और बात है। तो कहते हैं कि अल्लाह ताला वो जात की रोयत कर रही थी अपनी जात को, लेकिन चाहा कि मैं पहचाना जाऊं तो खल्क को पैदा किया, मखलूक को, आलम को। अब आलम को खल्क करने का मकसद था इंसान कामिल को खल्क करना। क्यों? क्योंकि आलम जसद बिला रूह था, उसमें रूह फूंकने के लिए इंसान कामिल को खल्क किया। तो अब आलम बगैर इंसान कामिल के, आलम
बगैर इंसान कामिल के जसर बिलार हुआ है। तो इस वजह से कहते हैं कि अगर आलम अगर हुज्जत खुदा रूए जमीन में ना हो तो पूरी कायनात का निजाम खत्म हो जाता है। ये वही असल में थ्योरी हुई है, यानी जो इब्न अरबी ने पेश किया है। इससे पहले ये इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम भी पेश कर चुके हैं कि जिसमें उन्होंने फरमाया बहुत सारी अपने रवायात में के लौलल हुज्जत लसखतिल अर्ज़ु बिअहलिहा, अगर ये हुज्जत खुदा इंसान का में रूए जमीन कायनात में ना होना तो कायनात खत्म हो जाए, यानी कायनात जसद है बिला रूह के इंसान कामिल के बगैर। तो लिहाजा इंसान कामिल का हर नशा में हर मर्तबे में आलम के हर मर्तबे में उसका वजूद जरूरी है। ये मर्तबा जिसमें हम रह रहे हैं मर्तबा शहादत है, तो इसमें भी इंसान कामिल का वजूद जरूरी है। इंसान कामिल ना हो तो जसद बिला रूह है ये आलम, लिहाजा इंसान कामिल मौजूद है और इंसान कामिल के वजूद के बगैर कायनात का तसव्वुर ही नहीं है। ये क्या कहते हैं, हे हजरत अली अलैहिस्सलाम पे कौल भी है नहजुल बलागा में कि यन हदरो अन्नी असैल, मुझसे सैलाब जारी होते हैं इल्म के, वला यरका इलैया तैर, मुझ तक कोई प्रवास करने वाला परिंदा प्रवास नहीं कर सकता। अल्ला महल्ले महल्लल कुतुब मिनर रहा, मेरा वो मकाम है जो वो चक्की होती है ना जिसमें आटा पीसते हैं उसके दरमियान में जो कील होती है कि जिसके बगैर चक्की घूम ही नहीं सकती, तो मेरा वो मकाम है कि मेरे बगैर कायनात का तस्वुर ही नहीं है। यानी ये जो इमाम अली अलैहिस्सलाम और से लेकर इमाम महदी तक, ये इनकी अपनी सारी रवायात में यही है कि हम इंसान कामिल हैं, पैगंबर इंसान कामिल थे और पैगंबर से हमारा नूर खल्क हुआ है और हम ही इंसान कामिल हैं। इब्न अरबी भी से भी कुछ जगह पे सवालात फतूहात में भी हुए हैं तो कि इंसान कामिल कौन है, तो फरमाते हैं कि हुआ सैयदुल महदी मिन वुल्द फातिमा, वो सैयद महदी है इमाम महदी के जो बीवी फातिमातुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की औलाद से हैं। तो ये एक चीज जो पहले पेश कर चुके हैं आइमा, इब्ने अरबी ने अपने इरफानी नजरिए में भी यही चीज कश किया है कि वो फरमाते हैं कि मैंने यानी उस समुंदर एक उस जो मानवियत रूहानियत का समुंदर है मैंने उसमें तैराकी उसके अंदर मैंने तैराकी करके जो हिकमतें हासिल की है उनमें पहली हिकमत यह है कि अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना में से सबसे पहला इसमें अल्लाह है, उस इसमें अल्लाह की हकीकत उसकी ऐन साबित वो हकीकत मुहम्मदिया है और उस हकीकत मुहम्मदिया वो है कि आलम उसके बगैर जसद बिलार हुआ है। अल्लाह ने कुन से आलम खल किया और आलम में रूह फूंकी इंसान कामिल के वजूद से। तो लिहाजा अब इससे ये भी पता चलता है कि चाहे वजूद इल्मी मर्तबा वाहिदियत में आप ऊपर से मुलाहदा करें कि इसमें अल्लाह की ऐन साबित वो हकीकत मुहम्मदी है और वहां से फिर जब इस आयान खारजिया को खाल किया गया तो इसमें भी यही फरमाया गया कि सबसे पहले हमारी हकीकत को अल्लाह ने खाल किया। मकाम इल्म आयन दोनों में ये इनका ये सबसे पहली मखलूक है, ये बाकी तमाम की तमाम कायनात वो इनके वजूद से ही मौजूद है, इनके बगैर कायनात का कोई वजूद ही नहीं है। तो लिहाजा जो फैज अल्लाह से नीचे कायनात तक पहुंच रहा है माशा अल्लाह तक वो इनके वजूद से पहुंच रहा है, इनके वजूद के बगैर कायनात का कोई तस्वुर ही नहीं है। इसी वजह से बाद उसमें है कि बिना फतहल्ला हमसे ही अल्लाह ने आगाज किया, बिना उबिदल्ला बिना यंदिल उल्गैस हमारी वजह से बारिश नादिल होती है, हमने हमारी वजह से ही कायनात खल्क हुई है। ये सारी की सारी चीजें जो है ना जो पहले बयान हो चुकी हैं वो बिल्कुल उसी बात को इब्न अरबी इरफानी अंदाज में वो पेश करते हैं।
तो फरमाते हैं कि लम्मा शाल हक सुभानहु मिन हैसु अस्माइल हुस्ना लदी ला यबलुगु अलैहा अयरा आयनुहा आयानहा। अल्लाह ने चाहा अस्माए हुस्ना के एतबार से कि वो अपने आप को देखे आयान में, ठीक है, या अपनी ऐन को देखना चाहा। फी कौन है जामे में, कौन है जामे और अफाक किया बिनरबी की इस्तलाह में, वो इंसान है कामिलिया, वो जो हकीकत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, या इंसान है कामिल है, या इंसान है कामिल बमाए आलम, यानी आलम व इंसान कामिल, क्योंकि अभी आगे चल के यही बयान करेंगे कि आलम इंसान जो है इंसान कामिल के अंदर, इंसान कामिल के अंदर जो कुछ मौजूद था, इंसान कामिल की हकीकत के मुताबिक ही अल्लाह ने आलम को खल किया है। तो पूरे का पूरा आलम उस इंसान के अंदर मौजूद है, तो इस वजह से आलम को आलम कबीर और उस इंसान को आलम सगीर कहा जाता है। इन्ना का जर्मुन सगीर और फी का इंतवा अल आलमुल कबीर, पूरे का पूरा आलम तेरे अंदर मौजूद है। तो फरमाते हैं कि कौन है जामे की जो इस्तलाह है, यानी मुराद इंसान कामिल है, आयान से मुराद वो आयान साबिता है कि जो अस्माए इलाहिया की हकीकत जो है उसकी सूरतें हैं, उसकी शक्ल है। अच्छा, फिर फरमाया कि ये वजूद इल्मी में आयान साबता है, अगर आए वजूद खारजी में आए तो आयान खारजिया भी इससे मुराद हो सकती है। आयान से मुराद कि अल्लाह ने मकाम इल्म में भी पहले हकीकत मुहम्मदिया और मकाम खारिज में भी पहले उसी को हल किया, चूंकि अपने आप को उसी में देखना चाहा तो वो उसका आईना बना। पूरे का पूरे आल इंसान बेदाफ़ आलम, ये पूरे आईना है, लेकिन आलम चूंकि वो आईना था कि जिस इंसान कामिल के बगैर जिससे आप अपनी शक्ल नहीं देख सकते थे, तो इस वजह से अल्लाह ने इंसान कामिल को खल करके अपने आप को उसमें देखना चाहा। ऐसी वजह से कहते हैं कि मजहर सिफात खुदाबंदी भी जो उरफा या दूसरे कहते हैं वो इसी वजह से है कि आप अल्लाह की असमा देखना चाहें सब कुछ तो उसमें आप देख सकते हैं। अच्छा, फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जब अपने आप को देखना चाहा उस कौने जामे में, ले कौन ही मुत्तसिफन बिल वजूद वयदहरो बही सिर्रुहु इलैह, के हक ताला जब अस्मा आयान सबका इल्म रखता था, तो हक ताला ने जब इंसान कामिल के जहूर के बगैर उसको मुशाहिदा कर रहा था, ठीक है, जब मुशाहिदा कर रहा था तो ये मुशाहिदा ऐसा था कि उस जात का जात में से मुशाहिदा हो रहा था, लेकिन अब जात ने चाहा कि गैर में अपने आप को देखे तो लिकौली मुत्तसिफन बिल वजूद, वजूद के साथ उसको मुत्तसिफ कर दिया। वयदहरुबही सिर्रुहु इलैह, वयदहरुबही कहते हैं कि सिर हक ताला जो है ना सिरहू वयदहरुबही, और फिर उसका जहूर हुआ उसी के साथ। किसका जहूर हुआ? हक ताला का जहूर हुआ इन कौन है जामे यानी इंसान कामिल से। सिर्रुहु इलैह, जो उसका राज है, उसका राज क्या है? वो अस्मा है और अस्मा की आयान है, ठीक है। आगा एक सवाल है। जी आप सवाल मेरे ख्याल में आप अपनी अभी बना के रखे, मैं इसको खत्म करके ना फिर इंशाल्लाह आपके सवाल का भी जवाब देता हूँ। वाले के साथ मैं इसको खत्म करता हूँ थोड़ी देर में, 5-10 मिनट दे दे मुझे, 5 मिनट मेरे ख्याल में टाइम भी पूरा होने वाला है। तो फरमाते हैं कि फ इन्ना
रोयत शै नफ्सहु बिनफ्सही माहिया मिस्र रोयत नफ्सही फी अमरिन आखर। हक ताला जो गैब गैबुल गयूब गैब मुतलक था, वो अपने आप को देख रहा था अपने आप के अंदर, तो कहते हैं ये जो उसका देखना अपने आप में है, ये माहिया ये नहीं है मिस्र रोयत नफ्सही फी अमरिन आखर। मिस्र जब आप अपने आप को देखते हैं दूसरे में, तो वो जो दूसरे में देखते हैं दूसरा क्या है, यकून लहू कल मरा, वो आपके लिए आईना बनता है। जब आईना बनता है तो फैन लहू तजहरो लहू नफ्सहु फी सूरतिन योतिहा अल महल्लुल मंजूर फी मिम्मा लम यकुन यज़हरु लहू मिन गैर वजूद हाल अल महल वला तजल्ली हे। फरमाते हैं कि यानी ये अपने आप को अपने आप में देखना, ये उस तरह नहीं है कि जब एक जात अपने आप को दूसरे में देखे तो वो दूसरा उसके लिए आईना बन जाता है। जब आईना बनता है तो वो अपने आप को उस आईने में अपनी सूरत का को जाहिर करता है, उसका जहूर होता है। जो आईने से महल जो है ना, वो आईने जो आईने से उसका जहूर आईने में हुआ है और जो आईने से उसने अपने आप को देखा है, ये वैसे नहीं आए यानी जिस तरह उसने अपने आप को अपने आप में देखा है। अपने आप को अपने आप में देखना ये फर्क रखता है जब इंसान अपने आप को गैर में देखे और अपना अपने आप को जाहिर करे गैर, उसका जहूर हो जाए गैर में, गैर वो आईना बन जाए और वो उस आईने में अपनी सूरत को देखे, तो वो आईना जो सूरत उसको पलटाता है यानी जो सूरत आईने से वो देख रहा है, वो इस महल के बगैर काबिले तसव्वुर ही नहीं थी, यानी उसका जहूर जो जहूर आईने के जरिए से हुआ है वो आईने के बगैर नहीं हो सकता था, तो लिहाजा आईने को तखलीक किया। तो इस वजह से फरमाया कि वो आईना भी उसकी जात का एक हिस्सा है, जात का लाजिम आईना है और ये आईना गैर नहीं है उसका मुतलकन, यानी एक जह से वो आयन है उसका, यानी एक जह से उसका आयन है और एक जह से उसके साथ फर्क है। ठीक है, आयन है कि जाहिर और मजहर इत्तेहाद है, इख्तिलाफ है यानी आयन नहीं है चूंकि ये मजहर है वो जाहिर है, लिहाजा आयन है और उस बात का फर्क है, लेकिन ये फर्क ये जो सूरत जो जात अपने आप को आईने में देखती है, तो आईने से जो सूरत उस तक पलटती है वो सूरत जब वो अपने आप को अपने आप में देख रहा था तो वो बगैर महल के वो नहीं पलट सकती, तो उसको महल यानी मेरा यानी आईने की जरूरत थी, आईने वाली शक्ल आईने में जो शक्ल देखी है उस आईने से जो जहूर उसका हुआ है और उसने आपको देखा आईने के जरिए से, वो फर्क रखता है जब आप देखते हैं बगैर आईने के, तो लिहाजा आईने में जब देखा तो आईना एक जैसे वो जात का ऐन है और एक जैसे उसके का गैर है, ऐन है कि वो जाहिर है ये जाहिर है वो मलहर है और क्या कहते हैं गैर है जहर है, ऐन है कि जाहिर और मलहर का इत्तेहाद है, जाहिर मजहर है उसी जाहिर का मलहर है, गैर है चूंकि ये मलहर है वो जाहिर है, हम कह सकते हैं तू वही है भी सही और नहीं भी है, तू मनशुदी जैसे वो कहते हैं तू मनशुदी मन तू शुदम तू दी गरी मन दी गरम, ये जो हलाज ने कहा था अनल हक एक जैसे अनल हक
और एक जैसे गैर अलहक, लेकिन वो भी कौन कह सकता है, वो इंसान कामिल, वो हलाज को भी, वो कहने की हलाज को भी ऐसी यानी जसारत की वो नहीं थी कि वो इस तरह कहे। वो सिर्फ और सिर्फ इंसान कामिल के बारे में है। इंसान कामिल एक जैसे ऐन है और एक जैसे गैर है। क्यों? क्योंकि वो ही कह सकता है कि मैं हक भी हूं और गैर हक भी हूं, लेकिन इंसान कामिल के अलावा कोई गैर का तो जिक्र न करे, लेकिन कहे कि अनल हक, ये जसारत है। अब आप जो सवाल करना चाहते हैं आगे हम इंशाल्लाह पढ़ें। अच्छा अगर ये जो भी आप बात कह रहे थे कि खुदा ने अपने आप को देखा, मुशाहिदा किया या अपने आप को गैर में देखना चाहा, तो ये जो खुदा अपने आप को अपने अंदर ही देख रहा था, इस जुमले का इतलाक मर्तबा अहदियत और वहदियत दोनों पे होता है? अहदियत में रोयत ज़ात बिज़ाते ही हो रही थी, वाहदियत में आके रोयत करना चाहा गैर आयन में, तो आयन साबित हकीकत मुहम्मदिया को खल किया, वजूद इल्मी और फिर में वजूद खारजी। ठीक है, मतलब कि जो मर्तबा वहदियत उसमें और जो खारजी है, दोनों पे इस जुमले का इतलाक होगा कि खुदा ने अपने आप को गैर में देखा। जी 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 गैर देखा। अच्छा अब एक और बात, जी अच्छा अब एक और बात आगा कि ये जो इसमें अल्लाह है और उसके कोरिस्पॉन्डिंग जो ऐन साबित है जिसको हकीकत मोहम्मदिया कह रहे हैं, हम ये कह सकते हैं कि जब आप मर्तबा अहदियत से वहदियत में आते हैं और ये तशखुस होता है, ये डिस्टिंक्शन पैदा होती है असमा की और ऐन साबिता की, तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि ये उसी तरह के डिस्टिंक्शन है जिस तरह सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की डिस्टिंक्शन पैदा हुई है, एक नोर है एक नोन है, और तो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में सेपरेशन नहीं है लेकिन एक डिस्टिंक्शन पैदा हुई है, एक डिवाइन सब्जेक्ट है और एक डिवाइन ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज है। डिवाइन सब्जेक्ट को आप कह दें कि वो अल्लाह है ओवरऑल, और जो डिवाइन ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज है जो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग है, जो उसको कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, उसको आप हकीकत मोहम्मदिया कह रहे हैं जो उस डिवाइन सब्जेक्ट के कॉरेस्पॉन्डिंग है। तो एक लिहाज से ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट रिलेशनशिप है या नोर नॉन रिलेशनशिप है, इस तरह हम इसको देख सकते हैं? देखें मैंने चूंकि वो वलाहत इस वजह से की थी कि चूंकि गैब मुतलक मर्तबा अहदियत गैब मुतलक के बाद यानी वो जात पर्दे में आए, फिर उसका तायुन जब हुआ है तो मर्तबा अहदियत में आई है, अहदियत से वाहदियत में आई है। तो अब जो है ना ये जो दूसरी आपके जहन में आ रही है ना ये चीजें, ये उस मकाम इल्म में इस तरह नहीं है जो है ना वो, लेकिन आप अपने समझने के लिए आप इसको कहते हैं तकरीब जहन के लिए कह सकते हैं जो है ना वो। अच्छा जी अगर और किसी को सवाल ये जिस तरह से आप फरमा रहे थे तो इसमें जो अतवारे वजूद होते हैं जो फेजेस ऑफ एग्जिस्टेंस ने उर्फ़ आम में कहा जाता है जो क्लासिकल फिलोसफी वगैरह के अंदर होता है, उसमें वजूद कतबी लफ्जी ऐनी या खारजी और जहनी, तो जब हम जो आपने अभी फरमाया उसको हम फिर इसमें से कहाँ क्लासिफाई कर सकते हैं? देखें आप यानी वजूद लफ्जी चूंकि असमा वो एक मफाहिम है तो आप उनको लफ्ज कतबी जो भी कह दें खारजी तो नहीं है, लेकिन ये जो लफ्ज अल्लाह वजूद कतबी हो गया लिखे हुए कतबी, जब आप देखें कतबी जब लिखा हुआ हो लफ्जी बोला हुआ लिखा हुआ हो लेकिन अल्फाज बोला जी आप बोला
तो ये पता, ये तकसीम ना, ये मनते, ये इस आलम की तकसीम है जिसमें हम रह रहे हैं, वजूद लफ्जी, वजूद कतबी, वजूद खारजी। वैसे ये वजूद लफ्जी और कतबी भी सारे वजूद खारजी ही हैं जी, सब वजूद खारजी, ठीक है। और ये सारे का सारा वजूद खारजी वजूद इल्मी में है, इनका वजूद इल्मी मरतबे वाहिदिया। तो जो अगर किसी और में अल्लाह ताला ने खुद को देखना चाहा तो वो क्या वजूदे खारजी होगा? ना, वजूदे देखें, उसका वजूदे इल्मी भी है, खारजी भी है। देखें, हम इसी चीज को बयान कर रहे हैं, आगे अभी तरतीब से जाएंगे कि मर्तबा वाहदियत में अभी हम उस जात के अंदर हैं, अल्लाह ताला की जात के मर्तबे बना रहे हैं। अहदियत है वाहदियत में, वाहदियत में वो अल्लाह है जी, अल्लाह के अलावा फिर आयान सत्ता है, वहां पूरी कायनात को का वजूद इल्मी हम मुरतब करेंगे। अब उस वजूद इल्मी को कुन के जरिए से अल्लाह ने वजूद खारजी अता किया, तो वजूद खारजी और वजूद इल्मी में जो सबसे पहली चीज है, मखलूक है, जो सबसे पहली, वो हकीकत मुहम्मदिया है। बात इसलिए कर रहा था क्योंकि कुछ लोग ये जो तनजुली है, मतलब पहले आप जात है, जात के बाद फिर अहदियत, वहदियत, फिर खारजी वजूद, इस तनजुली को इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखते हैं कि जो तीन बेसिक एस्पेक्ट्स कहते हैं, बीइंग, कॉन्शियसनेस एंड ब्लिस, या सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट यूनियन। तो वो कहते हैं कि जो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में जो डिस्टिंक्शन पैदा होती है, जैसे तनजुली होती है, तो ये तनजुली के नतीजे में सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में डिस्टिंक्शन पैदा होती है, फिर सेपरेशन पैदा होती है, तो वो ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का जो रिलेशनशिप है, ये किस तरीके से बदलता है, किस तरीके से चेंज होता है, इसको भी तनजुली के साथ इक्वेट करते हैं। मतलब कि मर्तबाए अहदियत में हम ये कह सकते हैं कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में किसी किस्म के डिस्टिंक्शन का तसव्वुर नहीं। अहदियत से जब आप वहदियत पे आएंगे तो जैसे आपने खुद कहा कि वहां तशखीस होना शुरू हो जाती है, तो तशखीस हम ये भी कह सकते हैं कि जो एक्टिव या पैसिव प्रिंसिपल है, ये जो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट है, उसमें भी एक तरह की एक जिसे कहते हैं डिस्टिंक्शन पैदा हो गई है, तशखीस हो गई है कि डिवाइन सब्जेक्ट है और ये डिवाइन ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज है। अहदियत में ये तशखीस भी आप नहीं कर सकते, तो तनजुली को आप इस तरीके से भी देख सकते हैं। तो मैं उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा था कि ये जो इस्म में, तो बेसिकली मैं उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा था कि जी मैं एक मिनट अपनी बात मुकम्मल करूं, मैं असल में इस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा था कि ये जो इस्म और उसकी जो एनो साबित है, उसमें क्या यही एक्टिव पैसिव या सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का रिलेशनशिप है या नहीं, एक्चुअली मैं इस कॉन्टेक्स्ट में बात करना चाह रहा था। अच्छा, ठीक है। नहीं, मेरे ख्याल में ये जो है ना सब्जेक्ट वजूद खारजी में, खारजी में नहीं हो रही बात, अभी वजूद इल्मी में समझने के लिए कह सकते हैं। मैंने यही कहा, अपने यानी तकरीब ज़हन के लिए कह सकते हैं, लेकिन जो है ना ये सारी चीजें वजूद खारजी में आती है। अभी हम वजूद खारजी के नहीं, वजूद इल्मी के अंदर भी जब तशखीस हो जाती है तो हम ये तो कह सकते हैं कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में कोई सेपरेशन नहीं है, लेकिन एक डिस्टिंक्शन, एक तशखीस तो हो जाती है ना पैदा, कि एक डिवाइन सब्जेक्ट है और उसके कोरिस्पोंडिंग डिवाइन ऑब्जेक्ट है। जी हो जाती है। ठीक। असल में मैंने एक और जगह ये पढ़ा था कि जब हम ये कहते हैं कि इस्म जो है, मैंने एक और जगह पढ़ा था कि इस्म जो है, जब उसकी शक्ल पैदा होती है तो वो, ये भी बेसिकली एक रिफ्लेक्शन का प्रोसेस ही है। इस्म जो है वो भी एक आईने में रिफ्लेक्ट होता है, तो रिफ्लेक्शन को आप एनो साबित कह सकते हैं। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि ये सिंबलिज्म है सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की डिस्टिंक्शन पैदा होने का, कुछ लोग कहते हैं कि ये जो पोलैरिटी, ये जो बायपोलराइजेशन होती है इनटू एक्टिव या पैसिव या सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, इस बायपोलराइजेशन को, प्रोसेस को एक्सप्लेन करने के लिए भी इब्ने अरबी ने यही रिफ्लेक्शन वाला सिंबोलिज्म यूज किया है। तो मैं उस कॉन्टेक्स्ट में भी बात करना चाह रहा था बेसिकली कि जिसका, जिसकी रिफ्लेक्शन हो रही है वो एक्टिव है,
और जिसके थ्रू रिफ्लेक्शन हो रही है वो पैसिव है इन रिलेशन टू दैट एक्टिव सोर्स। जी जी कह सकते हैं आप जो है। तो इस लिहाज से इसम जो है वो एक्टिव है और उसके कोरिस्पॉन्डिंग जो एनो साबित है वो पैसिव है और ये कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं एक दूसरे को। ठीक हो जी ठीक जी। और किसी को बहुत ही वाजे बयान था, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपको अच्छा रखे। पर एक कंफ्यूजन है पिछली क्लास से थोड़ा सा, अल्फा और इल्हाम में क्या फर्क है, बस वो वाजे कर दीजिए। इल्का ये देखें, इल्का भी वही इल्हाम की किस्म है, इल्हाम ही है समझे। इल्हाम इल्का जो होता है ना, इल्का वही इल्हाम ही है। जो अल्फा इस्तेमाल करते हैं ना तो इल्हाम के बारे में इल्का इस्तेमाल होता है। यानी ये हुसूल नहीं है, ये इसको हासिल नहीं किया जाता, इसको ऊपर से इल्का होता है जो है ना, जिसको आप इल्हाम वो कह सकते हैं दर्जा। ये भी इब्ने अरबी भी वही बात कर रहे हैं ना कि मैंने वहां पे उस आलम मिसाल में ये मुझे जो है ना इल्का किया गया, मुझे इल्हाम हुआ, मुझे चीज डाली गया मेरे दिल के अंदर। आगा माजरत में कुछ मिनट लेट हो गया, दरवाजे में कोई आया था तो एन वाली क्लास शुरू होने से पहले। तो एक छोटा सा वो सवाल है कि जो बेअइने ही और बेजाती थी, एक तरफ जो करें ना इल्म उसका और एक फिर आईने में, तो इसकी थोड़ा इसमें फर्क है क्या आईने में देखने में और या जात खारिज में देखने में और बेजाती ही देखने में या रोयत में, क्या खास फर्क है, उसको कैसे समझा जा सकता है? बात भी किसी और लेवल पे, अहदियत वादियत के लेवल पे हो रही है, तो हम अपने आईने की मिसाल रख सकते। जी बिल्कुल, देखें एक दफा हम अपनी मिसाल लें, हम एक दफा अपनी शक्ल को खुद तसव्वुर करते हैं अपने ज़हन में या अपने नफ्स में के यार जो है, लेकिन एक दफा आईना रख के आगे देखते हैं तो आईने में जो शक्ल नजर आती है वो फर्क करती है उससे जो हम खुद अपनी शक्ल बना रहे होते हैं। तो अब अल्लाह ने अपने आप को आईने में देखा, अपने आप को जात में देखा, अब जात से बाहर देखना चाहा, तो हमारी चूंकि हमारा फर्क ये हो जाएगा कि हम जब देखते हैं आईने में तो आईना कामिल नहीं है, लेकिन अल्लाह ने चूंकि अल्लाह ने अपनी रोयत करना चाहा गैर में आयान में, तो उसके अंदर आलम को खल करके इंसान कामिल की को वजूद अता किया, तो उस वो इंसान कामिल उसका कामिल बतौर अकमल आईना था, कामिल आईना जिसमें वो पूरी की पूरी सूरत अपनी जो है ना उसने देखी। यानी वो सूरत जो इंसान एक दफा ये होता है कि इंसान का या खुद खुदा अपने बारे में बात कर रहा है कि मैं जात रोयत अपनी जात में रोयत हो रही थी, लेकिन अब मैंने चाहा कि अब मैं अपने आप को गैर में देखूं, तो एक आईना मैं चाह रहा था कि अपना मेरा बतौर कामिल जहूर हो जाए जिस आईने में, वो आईना खल किया मैंने। मुझे इजाजत दी, अगली एक जगह पहुंचना जी, तो आप फिर मैं अगले कुछ देर तो माजरत में आज वक्त पे नहीं आ सका। ठीक ठीक है जी। वालेकुम सलाम सबको, जिन जिन मैं देख रहा हूँ आप लोग नजर आ रहे हैं सबको मेरा सलाम और खुदा हाफिज़। जी फाजल साहब, पूछना मैं चाह रहा था कि जी जिक्र हमने आज सुना जात और जात के मुख्तलिफ उसके मज़ाहिर जो हैं या उसके बाकी अवालिम के अंदर, जात से सफर जो है वो अस्मा, अस्मा से आयान, आयान से अस्मा और फिर इंसान कामिल का, इसमें आपने आखिर में जो बात की कि गैर जात में जब देखना चाहा खुदा की जात ने, तो गैर का वजूद ही जो है वो हमने ये पहले साबित नहीं किया, मैं उसको नहीं कह रहा कि वजूद कहां से, गैर का वजूद कहां से आया। अभी तो हम सारा जो हमने सारा डिस्कस किया था वो
محمدی بھی جو ہے وہ بھی مظہر ہے یا مظہر اگر کہہ سکتے ہیں مطلب آیان اور ذات حق کا, تو غیر جو ہے وہ کہاں سے آتا ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں محسن صاحب, اگر آپ اوپر توجہ کریں نا, جس ہم نے بحث کو شروع کیا ذات مطلق, اس کے تعینات, احدیت, واحدیت, وہی ذات کا تعین ہے, واحدیت میں وہی اللہ اور اللہ کی عین ثابت, تو یہ جو آئینہ ہے نا وہ غیر نہیں ہے اس کا, اور ایک جنس غیر بھی ہے کہ وہ ملحر ہے مگر نا غیر نہیں ہے, اس سے جدا نہیں, چونکہ اسی کی عین ہے, اسی کی صورت ہے, وہ ذات ایک تھی تعینات میں آئی, تو اب اس نے چاہا کہ غیر میں اپنے آپ کو دیکھے تو اس نے عین میں دیکھنا چاہا, وہ اسم سے عین میں تبدیل ہو گئی, اسم اللہ میں جب اس نے کہ اس میں آئی تو اب اس نے کہا کہ میں اس کو اپنی یعنی آئینے میں دیکھوں, تو اس کی عین ثابت جو ہے نا وہ حقیقت محمدیہ کو وجود عطا ہوا, غیر نہیں بلکہ اسی, یہ آئینہ غیر نہیں ہے, اسی کا یعنی اسی کے ساتھ اس کی وحدت ہے, اس کا غیر نہیں ہے بلکہ عین ہے, انسان اگر آپ کو اپنے آپ کو جب پہچانتا ہے تو ایک طریقہ اس کا یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو مختلف حالات میں مختلف عوامل کے اندر جو اس کا جو تخلیق کرتا ہے یا جو رد عمل ہوتا ہے یا جو اس کا پوری زندگی کے اندر دنیا کے اندر محدود ہو کے اپنے آپ کو اس کا اظہار ہے وہ اس کا ایک پہچان کا ایک ذریعہ بن جاتا ہے, اس طرح سے یہ لامحدود اپنے آپ کو محدود اس میں ظاہر کر کے اس کی ایک پہچان جو ہے وہ اس طرح سے حاصل, کچھ اس طرح کہہ سکتے ہیں ہم؟ دیکھیں کہتے ہیں نا من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے رب کو پہچانا, کیوں ہے اپنے آپ کو کیوں, دیکھیں اوپر سے جس طریقے جو ترتیب ہم چل رہے ہیں نا, غیب مطلق, احدیت, واحدیت, اسی کا تعین, سارے مراتب اسی کے آ رہے ہیں, وہ پھر اللہ میں آئی, اللہ سے حقیقت محمدیہ, ساری آیان ثابتہ اور انہیں کو وجود خارجی عطا ہوا, تو اس ہم جو انسان نو انسانی ہے یہ اسی کے اس روح کلی کا سرچشمہ نو انسانی کا, تو ہم نے جب اپنے آپ کو پہچان لیا ہمیں پتا ہے کہ انسان کے اندر اللہ محدود صلاحیت ہے کہ جس سے وہ انسان کامل, اور انسان کامل ہی وہ چیز بنتی ہے کہ جس میں وہ خدا کو آگے تک پہنچ سکتا ہے, تو کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو جس نے پہچانا اس نے رب کو پہچان لیا, کیوں کہا؟ کیونکہ اوپر آپ یعنی ترتیب دیکھیں کہ ترتیب جس ترتیب سے آ رہے ہیں یہ عین ہے, یعنی عین حق ہے, غیر حق نہیں ہے, جب عین ہے تو جب اپنے آپ کو پہچان لیں گے تو اس کو بھی پہچان لیں گے. بہت شکریہ قبلہ, یہ ذرا واضح کیجئے گا کہ آپ مقام احدیت اور پھر مقام وحدیت اور انسان کامل حقیقت محمدیہ, یہ فیوز کے لیے آپ فرما رہے تھے کہ یہ سلسلہ ہے فیوز جاری کرنے کے لیے, تو یہ جو خلافت ہے, نبوت ہے اور امامت ہے, یہ اس کو ہم یہ فیوز کہہ سکتے ہیں اسی رب تعالیٰ کے یا یہ کچھ اور سلسلہ ہے؟ جی یہ بھی دیکھیں یہی انسان کامل, ابھی آگے نا اسی کے آگے ہی ابھی شروع کرنا ہے, انسان کامل کی تخلیق, تو انسان کامل کو خلیفہ بنایا اللہ نے, تو یہ خلافت ہی انسان کامل کو ملی ہے, یہ خلافت ہی وہی بات لیا, پھر اسی کو اس میں وضاحت کریں گے کہ ولایت جو حقیقت محمدیہ کا باطن وہ ولایت ہے, اور جس جس کو جتنی ولایت ملی اس عالم میں اتنا ہی اس کا درجہ ہوا, کوئی نبی بنا, کوئی رسول بنا, کوئی کیا بنا, کوئی امام بنا, جو ہے نا وہ تو یہ اس کا یہ اس کو ہم فیوز میں شامل کریں گے اسی ذات احدیت کے جو حقیقت محمدیہ سے ظاہر ہونے ہیں,
ये वही फयोज हैं जिसकी आप बात कर रहे देखिए वो नहीं, वो बात ये कह रहा था कि फैज इलाही अल्लाह का फैज मखलूकात तक इंसान कामिल के से ही होकर पहुंचता है। क्यों? क्योंकि अहदियत वाहदियत वाहदियत में अल्लाह अल्लाह की आयान साबित और वहीं से फिर आगे सारी आयान साबित और पूरे का पूरा आलम खल्क हुआ। तो जो भी सिलसिला पूरे आलम का है वो सारे का सारा जो है ना वो इंसान कामिल से होके ही आता है और वापसी भी उधर से ही आए। इंसान कामिल के बगैर आप अल्लाह तक नहीं पहुंच सकते, उसको पहचान ही नहीं सकते। आगे इंशाल्लाह इसको बहस करेंगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम कामिल साहब। जो मुझे एक नुक्ता समझ आया है आज के आपके इस मुफीद लेक्चर से वो ये है, मुझे जो समझ आया है कि अगर हम वाहिद और आहद का मतलब समझ लें तो हम आज की चीज का जो एसेंस या एक्सट्रैक्ट है वो समझ सकते हैं। अब वाहिद जो है वो अल्लाह की जात है, अल्लाह के सिवा वाहिद कोई हो नहीं सकता, ये अल्लाह की सिफत है और वो एक है, यानी कि वाहिद का मतलब है एक होना, और आहद का मतलब है अकेला होना। और जैसे कहते हैं कि इंसान अकेला भी है और हजूम में भी है दुनिया की जिंदगी के सफर में और आलम अरवा में भी, तो वाहिद जो है वो वादतुल शहूर है, यानी कि आपका जाहिर है, और जो आहद होना है वो आपका बातिन है। जो वाहिद होना है वहां से अयान साबिता और वाहिदियत का ताल्लुक है आपस में, क्योंकि वो जैसे कहते हैं ना कि अकेला होने का मतलब ये नहीं है कि वन एंड ओनली, अकेला होने का मतलब है भीड़ में भी आप अकेले हो सकते हैं, लेकिन आहद होने का मतलब है वन एंड ओनली। तो अल्लाह जो है वो बोथ आहद भी है और वाहिद भी है। अगर हम ये समझ लें तो फिर हमें वादतुल वजूद और वादतुल शहूद और कसरत और वाहदानियत या यकताई का फर्क समझ आ जाएगा, और यानी साबिता जो है उनका ताल्लुक भी वाहिद होने से है, अकेला होने से है, एक होने से नहीं है। और अकेला होना अल्लाह ने इंसान को वदियत किया है, यानी कि अपनी सिफत में से जो परतो इंसान को दिया है वो वाहिद होने का दिया है कि वो अपने नजरिए में या अपने एहसास में अकेला हो सकता है, लेकिन वाहिद होने का जो है वो अल्लाह ने सिर्फ और सिर्फ अपने पास रखा है, इस सिफत में शरीक नहीं किया, मतलब इस सिफत को वदियत नहीं किया इंसान को। क्या ये ठीक बात है? यानी आहद को या वाहिद को? आहद होना अल्लाह ताला की खास एक सिफत है, वो इंसान नहीं हो सकता, लेकिन वाहिद हो सकता है कि अकेला होना। अकेला होने का मतलब ये नहीं है ना कि वो तन्हा है या यकता है, अकेला होने का मतलब है कि वो भीड़ में भी अकेला हो सकता है। बिल्कुल। तो ये कसरत हो गई ना, वादतुल शहूद हो गई, और जो वाहिद जो आहद होना है वो वादतुल वजूद हो गया, यानी वो ही वात है, वादत में कसरत और कसरत में वादत। जी जी बिल्कुल बिल्कुल सही फरमाया जी। क्योंकि जो जैसे ये फरमा रहे हैं एक हमारे बहुत काबिले मोहतरम साथी हमारे कह रहे हैं कि उन्होंने एक्टिव और पैसिव का कॉन्सेप्ट दिया है, तो जो वाहिद है वो एक्टिव है इस रूह से, और आहद जो है वो पैसिव है, यानी वो तखलीकात है और तखलीकात में से अशरफुल मखलूकात है, इंसान है। तो आपकी नजर में कि वो सही नहीं कह रहे थे? नहीं, वो बिल्कुल ठीक कह रहे थे, और आपकी बात आहद और वाहिद और हाँ, ये एक्टिव पैसिव का लिंक यूं निकला मेरी नजर में, ये ठीक है या नहीं ये तो आप ही बताएं। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल सही है, सही है, नहीं सही है, आपने सही फरमाया, बिल्कुल सही है, सही समझा आपने। जी और किसी को कुछ सवाल? इजाजत, बहुत शुक्रिया जी, सलामत रहे, आबाद रहे आप। जी तो मैं याद रखिएगा इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज। मैं असल में ये एक और पॉइंट
जो मुकरमा ने कहा किसी को करते हुए, वो बेसिकली मैं जो बात कर रहा था ना कि वो डिस्टिंक्शन पैदा होती है सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में, या सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बायपोलराइजेशन होती है, या ये कॉम्प्लीमेंट्री पेयर है सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का, वो बेसिकली वो जो कसरत है, वो जो मर्तबा वाहदी, वो जो कसरत है, वो कसरत इन्हीं पेयर्स की है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि वो इनडेफिनेट बायपोलराइजेशन है। एक एक बड़ी बायपोलराइजेशन है जिसको आप कह दें अल्लाह और उसके कोरिस्पॉन्डिंग एनो साबित हकीकत मोहम्मदिया, और फिर इस बड़ी सिंथेसाइज बायपोलराइजेशन के फर्दर इनडेफिनेट एस्पेक्ट्स हैं, जो वो जो इनडेफिनेट एस्पेक्ट्स हैं वो देमसेल्व्स ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट पोलैरिटी है, कॉम्प्लीमेंटैरिटी है। तो एक बड़ी कॉम्प्लीमेंटैरिटी है और उसके नीचे एक हायरार्किकल स्ट्रक्चर है जिसके नीचे क्या कहते हैं उसके एस्पेक्ट्स हैं, और हर एस्पेक्ट के अंदर एक कॉम्प्लीमेंटैरिटी है एक्टिव पैसिव की या सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की। तो बेसिकली मैं इस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करना चाह रहा था बेसिकली, और ये सारा कुछ वो मर्तबा वहादियत के अंदर ही है सारा कुछ बेसिकली। बिल्कुल जी, ठीक है जी, दुआ में याद रखिएगा इंशाल्लाह, तुम्हारे से दुआ इंशाल्लाह। बड़ी बड़ी मेहरबानी, थैंक यू, शुक्रिया, खुदा हाफिज़।